फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एक बजट ओरिएंटेड राउटर की जो है टेंडा N301। तो अगर आप एक राउटर लो प्राइस राउटर ढूंढ रहे हैं तो ये राउटर आपके लिए बेस्ट रहेगा। ये मैंने अमेज़न से लिया है और इसका प्राइस जो है वो 730 है। तो चलिए मैं इसका अनबॉक्सिंग करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर इसका प्राइस मेंशन है 2000 रुपीज़, बट ये 730 पे अमेज़न पे मिल जाता है। मेड इन चाइना है और ये 300 MBPS है, 2.5 dBi एंटेना। ठीक है, तो ये सिर्फ ये मॉडेम नहीं है, मॉडेम प्लस राउटर नहीं है, ओनली राउटर है। और इसमें आपको 3 इयर्स वारंटी भी मिल रही है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एक यूज़र मैनुअल मिल रहा है जिस पर कैसे कॉन्फ़िगर करना होगा इस राउटर को, ये सब कुछ डिटेल्स में लिखा हुआ है। तो इसे हम साइड में रखते हैं और फिर यहाँ पर एक इंस्टॉलेशन CD, वायरलेस इजी सेटअप राउटर। इस CD से आप इस राउटर को इजीली कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर मिल रहा है एक पावर अडेप्टर। यहाँ पर एक 0.3 एम्पेयर का पावर अडेप्टर मिल रहा है, 9 वोल्ट 0.3 एम्पेयर। क्वालिटी ठीक ठाक है। इसे हम साइड में रखते हैं और अब इसके अंदर है एक ईथरनेट केबल। और यहाँ पर लास्ट में है राउटर। यहाँ पर देख सकते हैं वाइट कलर का राउटर है। टिंडा लिखा हुआ है और यहाँ पर LED लाइट्स है, 6 LED लाइट्स है यहाँ पर। और पीछे की तरफ यहाँ पर पावर अडेप्टर, यहाँ पर WAN पोर्ट और यहाँ पर LAN पोर्ट, 3 LAN पोर्ट दिया गया है। और यहाँ पर एक WPS बटन। और इसका जो एंटेना है वो फिक्स्ड एंटेना है, मतलब इसे आप डिटैच नहीं कर सकते। ये देखिए, ऐसे आप एंटेना को ऊपर कर सकते हैं। देख सकते हैं आप।
तो दोस्तों ये एक बजट ओरिएंटेड राउटर है। तो अगर आप लो प्राइस में एक राउटर ढूंढ रहे हैं तो ये आप डेफिनेटली ले सकते हैं। यू शुड गो फॉर दिस। ये बहुत ही अच्छा राउटर है, मैंने बहुत दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं ये, और इसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है और इसका रेंज भी काफ़ी अच्छा है। तो इस राउटर को आप ख़रीद सकते हैं अगर आपका बजट कम हो तो। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। थैंक यू।